हाय गाइस, स्वागत है आपका एक और इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। आज मैं आया हूँ गैलेक्सी टोयोटा मोती नगर में टू रिव्यू दिस द ऑल न्यू 2023 Toyota Hilux manual transmission variant, and in this video I'm going to talk about its Innova inspired front, also about its big and bulky bed, एंड इस गाड़ी में ऐसा क्या है कि ये 180 प्लस कंट्रीज़ में बिक रही है अक्रॉस द ग्लोब। सो लेट्स गेट स्टार्ट विद द रिव्यू। So if I talk about the key of this car, you just get a lock and an unlock button over here, and there is no button to open the boot of this car, and this key is the same key जो आपको Fortuner और Innova में मिलती है, and there is no difference at all. If you talk about the front profile of this car, the first thing I notice is कि आपको यहाँ पे बड़ा सा Toyota का लोगो मिलता है, and आपको एक बड़ी सी ग्रिल मिलती है जो आपको Innova की क्रिस्टा में मिलती थी। There is this piano black finishing over here, and if you talk about the headlight unit of this car, तो आपका जो DRL है वही यहाँ पे लोकेटेड है, इंडिकेटर भी इधर लोकेटेड है, एंड यू ऑल्सो गेट अ प्रोजेक्टर इन दिस कार, एंड आपको नीचे भी फॉग लैम्प मिल जाता है विच इज़ अगेन अ वाइट LED वन। आपको इस गाड़ी में फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं, एंड इस गाड़ी में जो एक क्रोम गार्निशिंग करी गई है ये सीधा US के पिकअप ट्रक से इंस्पायर्ड है, एंड आई रियली लव इट। इफ यू टॉक अबाउट द साइड प्रोफाइल ऑफ दिस कार, सो आपको यहाँ पे बड़ी सी क्लैडिंग मिलती है अलॉन्ग विद दिस सिल्वर फिनिशिंग ओवर हेयर टू, एंड आपको ऊपर भी यहाँ पे क्रोम फिनिशिंग, एंड आपको डोर हैंडल बार में भी क्रोम फिनिशिंग मिल जाती है अलॉन्ग विद द इंडिकेटर ओवर द साइड मिरर इटसेल्फ। आपको यहाँ पे हाइलक्स की भी बड़ी प्यारी सी बाजी मिलती हुई दिखती है। इफ आई टॉक अबाउट द टायर ऑफ दिस कार, सो दिस इज़ द सेम अलॉय व्हील जो आपको टोयोटा की फॉर्च्यूनर में मिलता है, एंड दिस वन इज़ ऑल्सो 265/60 R18 रबर, एंड ट्रस्ट मी आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ दिस अलॉय व्हील्स। आपको यहाँ फ्रंट में भी डिस्क ब्रेक मिल जाती हैं। इफ़ आई टॉक अबाउट द रियर, तो आपको रियर में अभी भी यहाँ पे ड्रम ब्रेक्स ही मिलती है। आपको नीचे यहाँ पे फुट रेस्ट भी मिल जाता है ताकि आप इस गाड़ी में आराम से क्लाइंब कर सके, एंड ट्रस्ट मी दिस कार इज़ वेरी बल्की एंड वेरी ह्यूज। इसलिए इधर पीछे की सीट में भी इन्होंने यहाँ पे ग्रैब हैंडल बार दिया हुआ है। सो इफ आई टॉक अबाउट द रियर प्रोफाइल ऑफ दिस कार, फ्रॉम द रियर दिस कार लुक्स वेरी बल्की एंड वेरी ह्यूज अगेन, बिकॉज मुझे लिटरली बहुत पीछे आना पड़ा है आपको ये गाड़ी दिखाने के लिए। व फर्स्ट थिंग आई नोटिस इज कि आपको यहाँ पे टोयोटा की बैजिंग मिल जाती है अलॉन्ग विद द कैमरा ओवर हियर, एंड इन ऑर्डर टू ओपन दिस टेल गेट आपको ऐसे पुल करना पड़ेगा, एंड यू कैन ओपन द टेल गेट लाइक दिस। आपको इसमें हाइड्रोलिक स्ट्रट्स भी मिल जाते हैं, बट दिस टेल गेट इज़ डेड हेवी, एंड ट्रस्ट मी जब आप आफ्टर मार्केट जाएंगे यू कैन डू लोड्स ऑफ मॉडिफिकेशन विद दिस बेड इटसेल्फ, एंड आपको वहाँ पे भी टोयोटा का बड़ा सा लोगो मिल जाता है विच आई रियली लव इट। सो वंस आई क्लोज दिस वन, ये बहुत ही बढ़िया क्लिक के साथ बंद होता है विच आई रियली लव। आपको यहाँ पे ब्रेक लाइट भी मिल जाती है, एंड आपको इधर भी हाइलक्स का लोगो मिलता है, ज़रूर दिखता है। इफ़ आई टॉक अबाउट द टेल लाइट ऑफ दिस कार, सो द टेल लाइट एंड द ब्रेक लाइट इज़ अ LED यूनिट, बट अगेन द इंडिकेटर एंड द रिवर्स लाइट इज़ अ हेलोजन वन। आपको नीचे भी क्रोम गार्निशिंग यहाँ पे मिलती हुई दिखती है अलॉन्ग विद द पार्किंग सेंसर्स ओवर हियर टू, एंड अगर आपको इस गाड़ी में क्लाइंब करना है तो उसके लिए भी नीचे आपको यहाँ पे एक फुट रेस्ट दिया हुआ है विच इज़ वेरी थॉटफुल एंड वेरी हैंडी एट द सेम टाइम। इफ आई टॉक अबाउट द रियर सीट्स ऑफ दिस कार, सो जैसे ही ये गाड़ी का मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, अगेन दिस डोर इज़ वेरी बल्की एंड वेरी हेवी एट द सेम टाइम, एंड ये सीधा ही लग रहा है कि ये फॉर्च्यूनर से ही उठाया गया है काइंड ऑफ, बिकॉज इसके जो डोर पैनल्स हैं वो फॉर्च्यूनर की तरह ही फिनिश्ड है। यू गेट दिस मैट सिल्वर फिनिशिंग ओवर हेयर टू अलॉन्ग विद द क्रोम डोर हैंडल बार अगेन, एंड आपको इधर भी वाइट स्टिचिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है विच मेक दिस कार लुक इवन मोर प्रीमियम। एंड इफ आई टॉक अबाउट द पावर विंडो, तो आपको रियर सीट्स में भी ऑटो अप एंड ऑटो डाउन मिलता हुआ
ज़रूर दिखता है. You do get a speaker over here and you can store some bottle and store some stuff over here too, which becomes very handy while off-roading. So once I get settled inside this car, just give me a sec, and I close the door. Again, the door closes with a very good thud. If I talk about the leg room is just decent. थोड़ा सा मैं अपराइट पोजीशन में बैठा हूँ बिकॉज उस गाड़ी की पीछे की सीट है वो आगे वाले से थोड़ी सी ऊपर है, एंड इसका जो रिक्लाइन एंगल है वो भी थोड़ा सा कम है, तो अंडर थाई सपोर्ट अगेन इस गाड़ी में आपको थोड़ा सा कम मिलता हुआ दिखता है. एंड टू बी ऑनेस्ट, डूइंग अ 500 किलोमीटर ट्रिप विद 4 पीपल कैन बिकम अ लिटिल बिट ऑफ हैसल बिकॉज आप बहुत ही ज़्यादा अपराइट पोजीशन में बैठे हुए हो. यू ऑल्सो गेट अ हुक ओवर हेयर, एंड आपको यहाँ पे एक मैगजीन होल्डर भी मिल जाता है. इफ़ आई टॉक अबाउट द लाइट ओवर हियर, तो आपको अगेन एक येलो हेलोजन बल्ब मिल जाता है. आपको नीचे भी एयर वेंट्स मिलते हुए दिखते हैं, बट अगेन इसमें कोई भी क्लाइमेट कंट्रोल नहीं आता है. दिस इज़ जस्ट द नॉर्मल वेंट, एंड आपको यहाँ पे भी सैटिन सिल्वर फिनिशिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है. वन डिसअपॉइंटमेंट पार्ट इन दिस कैबिन इस की आपको पीछे की सीट में कोई भी 12 वोल्ट पावर चार्जिंग सॉकेट या कोई भी आपको USB का स्लॉट नहीं मिलता है. सो जब भी आप थोड़े से ऑफ रोडिंग की जगह पे जा रहे हैं, इट कैन बिकम अ लिटिल बिट ऑफ हैसल टू यू. इफ आई टॉक अबाउट द हम्प ओवर हियर, द हम्प इज जस्ट डिसेंट, बट अगेन 3 people sitting in the rear can become a little bit of a issue. But one great part about the rear seats is कि आपको 3 adjustable headrests भी गाड़ी में मिलते हैं, ज़रूर दिखते हैं. सो चलिए ज़रा चलते हैं आगे की ओर एंड देखते हैं कि हमें आगे क्या ऑफर मिल रहा है. सो अगर अब हम इस गाड़ी के ड्राइवर साइड की बात करते हैं, सो इन ऑर्डर टू ओपन द डोर ऑफ दिस कार यू गेट अ रिक्वेस्ट सेंसर ओवर हियर अलॉन्ग विद द की फॉब ओवर हियर टू. एंड वंस आई ओपन द डोर ऑफ दिस कार, ऑल्दो ये दरवाज़ा इतना ज़्यादा नहीं खुलता है, बट इट इज़ जस्ट डिसेंट इनफ. यू ऑल्सो गेट अ रिफ्लेक्टर ओवर हेयर, यू कैन कीप सम स्टफ ओवर हेयर एंड अ बॉटल ओवर हेयर. आपको नीचे भी यहाँ पे स्पीकर का सेटअप मिल जाता है. ऊपर आपको यहाँ पे ट्विटर मिल जाता है, एंड इस गाड़ी में टोटल आपको 4+2 का म्यूज़िक सेटअप मिलता है, विच मीन्स इस गाड़ी में 4 स्पीकर है एंड 2 ट्विटर आपको मिलते हुए ज़रूर दिखते हैं. जो आपके पावर विंडोज़ के बटन, आपके लॉक एंड अनलॉक के बटन है, एंड आपके ORVM सेट करने के बटन है, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं. एंड इफ़ आई टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर पैनल ओवर हियर, तो आपको यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ एक सिल्वर स्पार्कल मिलती हुई भी ज़रूर मिलती है, विच इज़ अ वेरी थॉटफुल एंड वेरी मिनिमलिस्टिक फीचर एट द सेम टाइम. आपको यहाँ पे भी वाइट स्टिचिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है. इफ़ आई टॉक अबाउट द ड्राइवर सीट, तो जो ड्राइवर सीट है वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है, बट इसमें कोई भी मेमोरी फंक्शन नहीं है, एंड आपको इस गाड़ी में लंबा सपोर्ट भी नहीं मिलता हुआ दिखता है. बट अगेन आपको इधर भी वाइट स्टिचिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है. एंड टू बी ऑनेस्ट, आई रियली लव द इंटीरियर सेटअप ऑफ दिस कार. आपको यहाँ पे भी एक हाइलक्स की बैजिंग मिलती हुई ज़रूर दिख जाती है, एंड यू कैन इवन स्टोर अ कप ओवर हेयर टू. एंड सिंस ये AC वेंट्स के पास है, तो जब भी आपकी गाड़ी का AC चल रहा होगा, एंड अगर आपने यहाँ पे कोई भी बॉटल या कोई भी ड्रिंक अपनी रखी होगी, तो वो ऑटोमेटिकली ठंडी होती रहेगी, विच इज़ अ वेरी थॉटफुल पार्ट. अगेन आपको इस एयर वेंट्स के ऊपर भी क्रोम गार्निशिंग एंड सैटिन सिल्वर फिनिशिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है. आप अपने फ्रंट पार्किंग सेंसर्स यहाँ से ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं. आप गाड़ी का DFV इस बटन से रिलीज़ कर सकते हैं, एंड आप गाड़ी का फ्यूल लिड एंड हुड भी इन लीवर से ओपन कर सकते हैं. सो वंस आई गेट सेटल्ड इनसाइड दिस कार एंड आई क्लोज द door, the door closes with a very great thud again, and the cabin is very silent at the same time. So जैसे ही ये गाड़ी मैं स्टार्ट करता हूँ, आपको यहाँ पे सबसे पहले एक टोयोटा का बैजिंग मिलता हुआ ज़रूर दिखता है. इफ़ आई टॉक अबाउट द टाकोमीटर ओवर हियर, द टाकोमीटर इज़ अ वेरी बेसिक वन. आपको यहाँ पे RPM मिलती है, एंड यहाँ पे आपकी गाड़ी की स्पीड मिलती है ज़रूर दिखती है. एंड सेटल में आपको एक डिजिटल स्क्रीन मिलती है, जो कि आपको ट्रिप A, ट्रिप B, डिस्टेंस टू एम्प्टी एंड बाकी सब चीज़ें भी बता देगी. प्लस आपको इस गाड़ी में TPMS सेंसर भी अगेन मिलता हुआ ज़रूर दिखता है. आपको यहाँ पे रियर डिफ का भी इधर लॉक एंड अनलॉक का सिंबल भी मिलता हुआ ज़रूर दिखता है. इफ़ आई टॉक अबाउट द स्टीयरिंग व्हील ऑफ दिस कार, सो द स्टीयरिंग व्हील इज़ अ फुली लेदर रैप्ड वन, एंड आपको इधर भी एक वाइट स्टिचिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है. सो आपको इस गाड़ी में बहुत सारे इधर स्टीयरिंग व्हील बटन मिलते हैं. सो दीज आर द बटन्स फॉर द इंफोटेनमेंट सिस्टम, एंड दीज आर द बटन फॉर द टैकोमीटर. आपको इस गाड़ी में इधर क्रूज कंट्रोल भी मिल जाता है, एंड
आप गाड़ी की हेडलाइट्स एंड साथ में वाइपर्स इन लीवर से सेटल कर सकते हैं. यू डू गेट दिस क्रोम garnishing over here too. And if I talk about the infotainment system is again the 8 inches one, and इसका जो टच एंड रिस्पॉन्स है इट इज़ वेरी वेरी लैगी, दो यू गेट एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी. एंड व्हेन यू क्लिक दिस वन, सो आपको गाड़ी की क्रूजिंग रेंज, एवरेज स्पीड एंड आपको इस गाड़ी में कितनी एवरेज मिली वो सब चीज़ें भी बता देगा. इफ़ आई टॉक अबाउट द क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम ऑफ दिस कार, सो आपको यहाँ पर डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम मिलता हुआ ज़रूर दिखता है. एंड दिस इज़ अ वेरी वेरी बेसिक वन, एंड टू बी ऑनेस्ट आई लव द क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम ऑन द वेरी बेसिक साइड, बिकॉज आप चीज़ें बहुत ही आराम से सेटल कर सकते हैं. सो आपके 4 व्हील ड्राइव के बटन यहाँ पे लोकेटेड है, एंड आप इस लीवर को पुल करके अपना 4 लो 4 हाई इससे सेट कर सकते हैं. You also get the hill descent control over here. You can switch on and off the traction control using this button, and आप अपनी rear diff lock and unlock इस बटन से कर सकते हैं. You get 2 12-volt power charging socket over here too, and a USB A type power charging socket over here. If I talk about the panel over here, you can store a फ़ोन ओवर हेयर टू, एंड आपको इस गाड़ी में 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है. दो इस वाले में आपको थोड़ा सा टॉर्क कम मिलता है, बट आपको फन एंड प्लेजर इसी वाले से आएगा. एंड इफ आई टॉक अबाउट द गियर नॉब, दिस गियर नॉब फील लाइक कि जो आपकी 2013 में इनोवा आती थी, तो जो उसमें आपको लेदर रैप डिज़ाइन मिलता था, ये उसी से ही मेरे को इंस्पायर्ड होता हुआ नज़र ज़रूर आता है. इफ़ आई टॉक अबाउट द हैंड ब्रेक, आपको यहाँ पे भी लेदर की स्टिचिंग मिल जाती है, एंड आपको यहाँ पे इक्वल पावर का बटन मिलता हुआ ज़रूर दिखता है. यू ऑल्सो गेट अ कप होल्डर ओवर हेयर, एंड आप अपनी कीज इधर स्टोर कर सकते हैं. इट शुडंट बी अ प्रॉब्लम. इफ़ आई टॉक अबाउट द आर्मरेस्ट, सो आर्मरेस्ट जो है वो फिक्स्ड है, एडजस्टेबल नहीं है, बट यू गेट डिसेंट अमाउंट ऑफ स्टफ ओवर हेयर. एंड आपको यहाँ पे एक पूरा का पूरा ही केबल स्लॉट मिलता है, तो आप अपने लैपटॉप भी इससे चार्ज कर सकते हैं विद नो प्रॉब्लम एट ऑल. इफ़ यू टॉक अबाउट द ग्लव बॉक्स, तो जो ऊपर वाला पार्ट है वो अगेन कूल्ड है, एंड जो नीचे वाला पार्ट है वो उसमें आपको लॉक ग्लव बॉक्स मिल जाता है, एंड नीचे वाले में आप थोड़ा बहुत सामान ईजीली रख सकते हैं. इफ़ आई टॉक अबाउट द ओवरऑल डैशबोर्ड, तो आपको यहाँ पे भी लेदर रैप अलॉन्ग विद दिस ब्लैक स्टिचिंग मिलती हुई ज़रूर दिखती है. इफ़ आई टॉक अबाउट द रियर व्यू मिरर अगेन, सो आपको इसके अंदर ही ऑटो डिमिंग मिल जाती है. So if I talk about the blinds, you can keep a ticket over here. And if I talk about this blind, आपको यहाँ पे सिर्फ एक मिरर मिलता है, but there is no light. आपको ऊपर भी SOS का बटन मिल जाता है along with this yellow lights over here too. And आपको इधर भी सनग्लास होल्डर ज़रूर मिल जाता है, which is a very very cool and very very quirky part again. And if I talk about overall about this car, so मैं लिटरली इस गाड़ी का हुड देख सकता हूँ, एंड जो ये वाला कैबिन है, दिस इज़ नॉट एट ऑल क्लॉस्ट्रोफोबिक वन, बट अगेन ए पिलर एंड ऑल्सो द बी पिलर ऑफ दिस कार कैन बी लिटिल बिट ऑफ अ हैसल, बिकॉज ये थोड़े से आपको बड़े ज़रूर मिल जाते हैं. सो ज़रा चलिए चलते हैं हम आगे की ओर एंड देखते हैं इस गाड़ी के इंजन में क्या है. सो इफ आई टॉक अबाउट द इंजन और द हार्ट ऑफ दिस टोयोटा हाइलक्स, आपको इस गाड़ी में 2.8 लीटर का इंजन मिल जाता है, विच प्रोड्यूसेस अ पावर ऑफ 201 bhp एंड अ टॉर्क ऑफ 420 न्यूटन मीटर्स, which is just fine enough to do any off-roading and any expedition you want. If I talk about the average of this car, so आपको इस गाड़ी में 12.64 kmpl की एवरेज मिलती है, which the ARAI claimed again, but in real life अगर आप इस गाड़ी को थोड़ा आराम से चलाएंगे, थोड़ा तेज़ चलाएंगे, so ये उसके बराबर भी थोड़ा कम या ज़्यादा हो सकती है. If I talk about its competitor, so इसके कंपटीशन में सीधा Isuzu की V-Max आती है, बट अगेन Isuzu की सर्विस इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, एंड आई डू लव द टोयोटा ब्रांड एंड द टोयोटा रिलायबिलिटी. सो मैं इस गाड़ी के लिए ही जाऊँगा. वेदर आई वुड लाइक टू गो फॉर दिस पर्टिकुलर मैनुअल ट्रांसमिशन, अ बिग नो, आई विल रादर चूज़ द ऑटोमेटिक वन, एंड मैं थोड़े से ज़्यादा पैसे खर्च के वही लूँगा, बिकॉज उस गाड़ी में आपको प्रॉपर कंफर्ट एंड कोई भी लाख मिलता हुआ नहीं दिखता है. सो अगर आपको टोयोटा की ये हाइलक्स, या फिर आपको वो बलिनो, या फिर आपको ये फॉर्च्यूनर GRS, या फिर वो हाइलाइटर लेनी हो, सो यू कैन कम एंड चेक आउट गैलेक्सी टोयोटा मोती नगर. दे प्रोवाइड यू विद द एस्टॉनिशिंग सर्विसिंग, एंड अगेन आपकी सारी भी क्वेरीज चुटकियों में दूर कर देंगे. तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा. अगर कोई भी कमेंट या फीडबैक आप देना चाहते हैं,
कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। मैं फिर से आऊँगा एक और इंटरेस्टिंग सी वीडियो लेके। टिल देन पीस।